हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। तो चलिए आज गुड़ की चाय बनाएंगे, वो भी एकदम मसालेदार चाय जो कि बिल्कुल फटेगी नहीं। आप में से बहुत लोग ये गुड़ की चाय बनाते होंगे, वो चाय फट जाती होगी, लेकिन ये ट्रिक से आप चाय बनाएंगे तो चाय आपकी बिल्कुल फटेगी नहीं। तो चलिए आज ठंडी के मौसम में गुड़ की मसालेदार चाय बनाई जाए। तो इसके लिए देखिए, मैं इधर 1 कप दूध ली हूँ। इसमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं करूँगी, प्योर दूध में गुड़ की चाय बनाऊँगी, क्योंकि गुड़ की चाय में अगर पानी डाल देंगे तो फिर उसका टेस्ट ही नहीं आएगा। इसीलिए प्योर दूध में ही मैं गुड़ वाली चाय बनाऊँगी, जो कि सुबह सुबह पी के मज़ा ही आ जाएगा। तो चलिए इधर मैं गैस चालू कर लेती हूँ। गैस चालू हो गया है हमारा। अब इस पे ये पतीला रख दी हूँ। तो पहले दूध को अच्छे से गर्म होने देते हैं, एक उबाल आने देते हैं, फिर इसमें मैं बाकी सामान ऐड करूँगी। तो चलिए इसको अभी एक उबाल आने तक छोड़ देती हूँ ऐसे ही। इधर देखिए, तो दूध हमारा उबल चुका है। देखिए, अब इस टाइम पे मैं इसमें चाय पत्ती डाल दूँगी। ये देखिए, चाय पत्ती डाली। और अभी इसमें मैं अदरक डाल दूंगी। अदरक भी भरपूर डालूंगी, तो भी हमारा चाय बिल्कुल फटेगा नहीं। ये देखिए, इतना सारा अदरक को घिस के इसको भी डाल दी हूँ चाय में। और साथ ही साथ थोड़ा चाय मसाला भी डालूंगी। ये इतना चाय मसाला भी डाल देती हूँ। इस सबको मिक्स करके अभी अच्छे से पहले और उबाल लेती हूँ। अभी भी मैं इसमें पहले अभी गुड़ नहीं डालूँगी, थोड़ा इसको उबलने देती हूँ, फिर इसमें मैं गुड़ डालूँगी। वो आपको दिखाती हूँ, पहले इसको पकने देती हूँ। अभी ये तो कच्चा ही है चाय, अच्छे से उबल जाए ये, फिर इसमें मैं गुड़ ऐड करूँगी। तो चाय हमारी देखिए उबल चुकी है, कलर भी चेंज हो रहा है धीरे धीरे। अब इस टाइम पे मैं इसमें गुड़ डाल दूँगी। तो ये देखिए, इधर इतना गुड़ ली हूँ। आपको मीठा जितना पसंद हो उस हिसाब से गुड़ कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए इसमें मैं गुड़ डाल दी हूँ। अभी इसको और 2 मिनट के लिए पकाऊंगी, क्योंकि ये गुड़ जो है इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। एक बार आप लोग भी ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करके चाय बना के पिए, फिर हमको कमेंट में बताएं कि चाय कैसी लगी। आप में से बहुत लोगों को ये चाय मस्त लगेगी। सुबह एक बार ज़रूर ये चाय बना के पिए, आपका पूरा दिन अच्छा जाएगा। ये देखिए, तो चलिए इसको और 2 मिनट पका लेती हूँ। जो चाय लवर होंगे उनको तो ये चाय बहुत अच्छी लगेगी। तो एक बार ये मसालेदार अदरक वाली गुड़ वाली चाय बना के ज़रूर पिए और हमको बताएं कि ये आपको कैसी लगी। तो चलिए अभी 2 मिनट इसको और पका लेते हैं, फिर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हमारी गुड़ वाली चाय देखिए बिल्कुल फटी नहीं है। ये देखिए, कब से मैं इसको उबाली रही हूँ, बिल्कुल फटी नहीं है। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है हमारा चाय। तो एक बार आप लोग भी ठंडी के मौसम में ऐसे चाय बना के ज़रूर पिए हमारे तरीके से। और चाय कैसी लगी वो भी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। तो चलिए इसको अभी छानती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए बिल्कुल लग ही नहीं रहा है, इसमें मैं गुड़ डाली हूँ। ये देखिए, तो चलिए इसको अभी मैं छान लेती हूँ। तो देखिए चाय मैं छान रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है हमारा चाय, बिल्कुल फटा नहीं है। एक बार आप लोग भी ठंडी के मौसम में ये गुड़ वाला चाय बना के ज़रूर पिए। थोड़ा छानने के टाइम इधर उधर हो जाता है, उसे इग्नोर करें आप। तो ये देखिए हमारी गुड़ वाली चाय की फाइनल लुक कैसी लगी, आप लोग ज़रूर बताएं कमेंट में। थैंक यू।